हाय फ्रेंड्स, आज हम करेंगे ये i20 का चारों चार व्हील चेक करेंगे और जो ब्रेक पर गए रहेगा वो डालेंगे। आगे देखते रहिए, ब्रेक पर डालते हैं और चारों चार व्हील चेक करते हैं। ये अभी हम ब्रेक पर चेंज करेंगे ये i20 का। ये अभी नट खोल रहे हैं व्हील की। ये स्पेशल स्टूल है इसके लिए, जो जिससे मैक व्हील खराब नहीं होंगे। ब्रेक पैड भी खत्म ही हो गए। ये पुराना वाला ब्रेक पैड पूरा खत्म हो गया था और ये न्यू है, होंडा जेन्युइन। और ये स्पेशल ग्रीस है, ये कैलिपर का ही आता है। ये पुराने वाले और नए में डिफरेंस, पुराने वाले बिल्कुल ख़त्म पीस थे। ये ब्रेक पर डालने के लिए स्पेशल टूल है, वो हमने मंगवाया था। अभी आज तक इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन आज पहली बार अभी गाड़ी में इस्तेमाल करके देखते हैं। ये कैलिपर लुब्रिकेंट कर दिए। अब ये दोनों बोल्ट कस देना चाहिए। अभी एक साइड से ब्रेक पर डाल दिए, अभी दूसरी साइड हो रहा है। तो कौन कोई था जो ओके चल चल पडलं त्याला जरा होऊन दुसरे आपले टाळून टाकते पूरे पूरा ये पूरा अंदर दब चुका है। आज ये पहली बार हमने भी ये किट इस्तेमाल की है। ये अभी पीछे का भी लाइनर चेक करते हैं कैसी कंडीशन है, तो उसको भी चेंज करेंगे। ये हमने पीछे स्प्रिंग में ये रोजर की चीज़ लगाई है, इससे थोड़ा जंपिंग में फर्क रहेगा। पीछे का लाइनर तो अभी सही है, इसकी थिकनेस ज़्यादा है, पता चल जाएंगे। सिलेंडर भी कंप्लीट वर्क कर रहा है। अभी इसको साफ सफाई करके ग्रीसिंग करके लगा देते हैं। ये अभी थोड़ा सा सेटिंग पे स्प्रे मार देते हैं, उससे लुब्रिकेंट हो जाएगा, सेटिंग भी रहेगा। अभी इसका ब्रेक ऑयल भी चेंज करेंगे। ये यहाँ से ब्रेक ऑयल डालना रहेगा। अभी चारों चार व्हील नीचे उतार के सब टाइट कर दिया है। अभी राउंड लेते हैं और चेक करते हैं कैसा है ब्रेकिंग कंडीशन।
ये अभी हमने ट्रायल वायल ले ली है और गाड़ी ब्रेक ब्रेक सब ओके हो गया है। ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।